नमस्कार मु डॉक्टर सत्यव्रत साहू मुझे आपण मानू ड्रग्स को ड्रग कफ मैनेजमेंट यूज करा जाए कह गोटे ग्रुप अच्छी आंटीटूसिव जोटा कि कफ सेंटर सप्रेसेंट्स जो थे कि कोडेन जोटा 15 मिलीग्राम 30 मिलीग्राम आवेलेबल गोटे फोलकोडिन नस्कापिन डेस्ट्रोमिथरपान आंटीहिस्टामिनिक्स दे परिबा जेमिति आंटीहिस्टामिन लिवोसेट्रिजिन 5 मिलीग्राम दिन को गोटे संध्या बेले सेट्रिजिन दे परिबा 10 मिलीग्राम संध्या बेले गोटे खाइबा पूर्व आ गोटे अच्छी बेंजोनाटेट से भाई फारिंजियल डेमोसेंट्रे लजेंस अच्छी लिप्टसेस अच्छी लिकोरिस अच्छी से भाई एक्सपेक्टोरेंट्स रे सोडियम एंड पोटेशियम साइट्रेट अच्छी पोटेशियम आयोडाइड गुआइफेनेसिन अमोनियम क्लोराइड यूकोलाइटिक्स रे ब्रोमोइसिन एसिटिलसिस्टिन कार्बोसिस्टिन आम्ब्रोक्सोल ये सब अच्छी एग्जांपल जदि नबा यदि प्रोडक्टिव कफ माने यदि प्रोडक्टिव कफ होतो से क्लिनिटस बीएम सिरप 2 चम्मच दिन को 3 थर खाइबा पर खाइ परिबो आस्कोरिल एक्सपेक्टोरेंट सिरप 2 चम्मच दिन को 3 थर खाइबा पर एई सब सिरप खाइ परिबो एवं ड्राई कफ जदि सुखिला का सहित तेबे आस्कोरिल बी सिरप 2 चम्मच दिन को 3 थर खाइबा पर खाइ परिबो रेसवास सिरप 2 चम्मच दिन को 3 थर खाइबा पर एई प्रकार बहुत प्रकार सिरप अछि जदि लॉन्ग टर्म कफ जदि न छाड़ा बेसी दिन रहा 10-15 दिन 15 दिन रु बेसी रहा तेबे आम तार कारण जानापी बहुत प्रकार इन्वेस्टिगेशन कर कारण जाना पर डायग्नोसिस है आम कारण को ट्रिटमेंट कर जदि एवं यही सब औषध गुड़िक आम गाइडलाइन हिसाब से एवं प्रिकसन नहीं यूज करवा दरकार कारण साइड इफेक्ट होवार भी चांस रही है से गाइडलाइन हिसाब से ठीक भाव में खाଇବା उचित। धन्यवाद। जय जगन्नाथ।